જિંદાલ કંપની દ્વારા ફાઉન્ડર ડે નિમિત્તે બ્લડ ડોનેશન કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું મુન્દ્રાના સમાગોગા સ્થિત જિંદાલ સો લિમિટેડ કંપની દ્વારા સામાજિક ઉત્તરદાયિત્વના ભાગરૂપે વિવિધ સમાજ સેવાના કાર્યો કરવામાં આવે છે શૈક્ષણિક આરોગ્ય સમાજ ઉત્પન્ન પ્રાથમિક સુવિધાઓ પર્યાવરણ જતન અને સંવર્ધન સહિત અનેક કાર્યો કરવામાં આવતા હોય છે તેવામાં ભાગરૂપે ફાઉન્ડર ડે નિમિત્તે મેગા રક્તદાન કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું કંપનીના મોટા અધિકારીઓથી લઈને નાના કર્મચારીઓ પણ આ રક્તદાન શિબિરમાં હોશભેર જોડાયા હતા રક્તદાન કરનાર તમામ સભ્યોને ચા નાસ્તો ફ્રૂટ અને ગિફ્ટ અર્પણ કરવામાં આવી હતી આ ઉમદા કાર્યમાં કંપનીના સંજય જા સાહેબ રાજશેખર સાહેબ ડોક્ટર જયદેવ ચંદિલ ડોક્ટર નિરંજન મોરન ડોક્ટર રમેશ ચાવડા કેપ્ટન વિનોદ ચૌબે પરાક્રમસિંહ સરવૈયા પવનકુમાર પવન કુમાર શર્મા યોગેન્દ્ર ગોસ્વામી સહિતનો કાર્યમાં સફળ બનાવવા માટે જહેમત ઉઠાવી હતી આઈઆઈએમ બ્લડ બેંક ગાંધીધામની ટીમનો સહયોગ મળ્યો હતો કેમ્પમાં એકસો પચાસ થી વધારે કર્મચારીએ રક્તદાન કર્યું હતું આવું જોઈએ તેમનો વિશેષ અહેવાલ મા ન્યૂઝના માધ્યમ સ્ટોરી રિપોર્ટ વાત કરીએ તો જિંદાલ કંપની જિંદાલ કંપની દ્વારા સમાગોગામાં મોટો પ્લાન્ટ લગાડવામાં આવેલો છે ત્યારે આસપાસના વિસ્તારોમાં ખૂબ જ સારી કામગીરી કરતા હોય છે સીએસઆર તહેત ઘણી બધી કામગીરી થતી હોય છે વૃક્ષારોપણ હોય પર્યાવરણના જતન માટે હોય કે લોકોના આરોગ્ય માટે કે શિક્ષણ માટે સતત કાર્ય કરતી કંપની છે ત્યારે અમુક સમયે વિવિધ કાર્યો કરતા હોય છે ત્યારે આજે બ્લડ ડોનેશનનું કાર્યક્રમ કરવામાં આવ્યું છે બહોળી સંખ્યામાં અહીંયાના કર્મચારીઓ અને વેલ બ્લડ ડોનેશન કરવા માટે આવ્યા છે ત્યારે આજે આપણે એમના અધિકારી સાથે મળીએ અને જાણીએ કે આજે બ્લડ ડોનેશનનું મહત્ત્વ શું છે અને આજે આજના કાર્યક્રમ વિશે વધુ વિગત જાણીએ જી સર જે આપણને નામ ઓર પરિચય મેં ડૉક્ટર વિંગ કમાન્ડર નિરંજન મોહન ઓર મેં આપી ચીફ મેડિકલ ઓફિસર હું જનરલ સૌમી जी सर कितने साल से आप यहाँ पे हैं जिंदल कंपनी में कितने साल से हुए? मेरे को जिंदल कंपनी ज्वाइन किया अभी पाँच महीने हुए हैं जी सर बात करें तो ये ब्लड डोनेशन रखा गया है वो किस तहत तो तो रखा गया फाउंडर्स डे ये आज हमारे जो श्रद्धेय फाउंडर श्री ओ पी जिंदल जी उनका आज जन्म जयंती है उसको हम फाउंडर डे बोलते हैं और इसके इस पवित्र अवसर पे हमने ये रक्तदान शिविर का आयोजन किया है अभी तक करीबन कितने कर्मचारियों ने फॉर्म फिलअप किया है इसके लिए। हमारे पास लगभग डेढ़ सौ का तो पहले रजिस्ट्रेशन है और जो लोग यहाँ पे आएंगे उनका भी आ, उनको भी रक्तदान के लिए प्रेरित किया जाएगा तो मैं एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ कि जंदल हमेशा से अपनी सामाजिक जिम्मेदारी को समझता है हम यहाँ पे आसपास के गांवों के लोगों को भी जो भी हमारे पास आते हैं उनको हर तरह की सुविधा देते हैं चाहे वो चिकित्सा से संबंधित हो तो, चाहे उनको रोजगार से संबंधित हो तो, तो इस बार भी हमने सोचा कि समाज के प्रति एक जिम्मेदारी अपनी निभानी चाहिए क्योंकि रक्त की कमी काफ़ी है पूरे देश में और ख़ास करके कच्छ में ब्लड बैंक भी एक दो ही है जो कि जिनमें रक्त की कमी बनी रहती है तो इस बार हमने ये सोचा कि ये एक अच्छा कदम रहेगा समाज के प्रति हमारी जिम्मेदारी पूरा करने के लिए कि हम एक रक्तदान शिविर का आयोजन करें जी सर जी बात करें तो रक्तदान शिविर पूर्ण होने तक आपका कितना अंदाजा है कितना ब्लड आप कलेक्ट कर पाएंगे अंदाजे कम से कम हमारा जो टारगेट है आज का वो 150 यूनिट का है जी इससे ऊपर जाएगा तो अच्छी बात है जी सर युवाओं को ब्लड डोनेशन के लिए प्रेरित करने के लिए आप कर क्या कहेंगे मैं एक फ़ौजी हूँ रिटायर्ड एयरफोर्स का अफसर हूँ और ये मेरा लगभग बता ये मेरा एग्जैक्टली पैंतीसवां बार होगा जब मैं ब्लड दे रहा हूँ तो मैं पहले ये बोलना चाहता हूँ कि रक्तदान से न तो कोई कमजोरी आती न कोई परेशानी होती है पहली बात दूसरी बात हर तीन सेकेंड में भारतवर्ष में किसी न किसी को एक बार ब्लड की जरूरत पड़ती है हर दस में से तीन लोगों को अपने जीवन काल में एक न एक बार रक्त की ज़रूरत पड़ेगी अभी हमारे पास लगभग चौंतीस लाख ब्लड यूनिट की ज़रूरत होती है लेकिन जिसमें हम करीब दस लाख यूनिट हमारे पास हमेशा कमी बनी रहती है तो युवाओं को भी आगे आना चाहिए और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने चाहिए रक्तदान में और अपने आसपास के लोगों को अपने रिश्तेदारों को अपने दोस्तों को अपने मित्रों को भी प्रेरित करना चाहिए उत्साहित करना चाहिए कि रक्तदान बार बार करें और एक बात मैं अवश्य बोलना चाहूँगा कि जो रक्तदान करते भी हैं वो एक बार कर लेते हैं हम साल भर में तीन बार रक्तदान कर सकते हैं तो ये अगर आप सर जी आपका नाम मेरा नाम है डॉक्टर जयदेव चंदेल सर जी आप कंपनी में कितने साल से काम है अठारह साल से आज ब्लड डोनेशन कर रहे हैं तो आपको कैसा फील हो रहा है अच्छा फील हो रहा है ब्लड डोनेशन का क्या महत्व है आप क्या कहना चाहेंगे महत्व तो है कि किसी की जान बच सकती है और खुद को भी फायदा होता है ब्लड रिफाइन होता है जी आप कितनी दफ़ा ब्लड डोनेशन कर चुके हैं सर ये थर्ड टाइम है थर्ड टाइम है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड डोनेशन करें उसके लिए आप क्या कहेंगे ज़्यादा ज़्यादा करना चाहिए ताकि लोगों की जान बचाई जा सके जी धन्यवाद थैंक यू जी मैडम आपका नाम बने क्या थे वो मैं डॉक्टर अरुणा वासवानी हम गांधीधाम से आ रहे हैं आईएमए ब्लड बैंक राजा भाई पटेल ब्लड बैंक जी मैडम आज जिंदाल में आए ब्लड डोनेशन कैंप के लिए तो करीबन अभी तक कितने फॉर्म फिल फिलअप हो चुके हैं और रजिस्ट्रेशन देखो बाहर का तो पता नहीं हमारा थर्टी प्लस तो हुआ होगा जी सही बात तो लोगों में अभी भी ब्लड डोनेशन के लिए बहुत इतने अवेयरनेस नहीं, नहीं। तो कि हम क्या कहेंगे देखो ब्लड देने से हमारे लिए भी फायदा है ठीक है हमारे बॉडी में न्यू ब्लड बनता है जो बीपी है वो सब इलनेसेस हैं वो डोनर को होने के लॉन्ग टर्म चांसेस कम है, बैड कोलेस्ट्रॉल शरीर में से निकल जाता है न्यू ब्लड फॉर्म होता है और हम हेल्पफुल हैं हमारे एक यूनिट ब्लड में से तीन कंपोनेंट्स बनते हैं तो हम तीन बंदों की हेल्प कर सकते हैं जी मैडम बात करें तो आप एक ब्लड बैंक की ओर से आते हैं तो आप इतने साल से वहाँ जुड़ी हुई हैं तो कई बार आपकी बैंक में भी ब्लड की शॉर्टेज शॉर्टेज होती, होती, होती है तो उस समय आपको क्या दिक्कत आती है उस समय देखो इमरजेंसी में फिर डोनर्स बुलाना वो है मतलब अब तक इतना कोई डेयर इमरजेंसी नहीं आता है फिर भी अपने कच्छ रीजन में है अवेयरनेस उतना कि इतनी डेर कभी हमारे पास इतनी शॉर्टेज नहीं रहती है Uh, बहुत सारे युवा ऐसे समझते हैं कि ब्लड डोनेशन करने से वीकनेस आती है शरीर में कुछ तकलीफ रहती है उसके लिए क्या करेंगे? अपने बॉडी में फाइव टू सिक्स लीटर्स ब्लड है अपन टू फिफ्टी थ्री फिफ्टी एम ब्लड लेते हैं वो वन वन वीक के अंदर वॉल्यूम रिप्लेसमेंट हो जाता है थ्री मंथ्स के अंदर एच उतना ही हो जाता है तो कोई वीकनेस का कोई जरूरत होता ही नहीं है थ्री फिफ्टी एम ब्लड में कुछ नहीं होता है जी मैडम बात करें तो ब्लड uh, डोनेशन के लिए कौन सी एज प्रॉपर है मोर देन एटीन एटी से कहाँ तक है सिक्सटी सिक्सटी तक जी और ब्लड डोनेशन के लिए uh, कौन सी कौन सी बीमारी हो तो वो ब्लड डोनेट नहीं कर पाते हैं कैंसर uh, है फिर ट्यूबिकल uh, है लंग डिजीजेज हैं लिवर डिजीजेज हैं जो मेजर इल्नेसेज हैं उनमें नहीं दे सकते हैं बाकी में कॉन्स करके ले सकते हैं ब्लड कई बार ऐसा भी कहा जाता है जिसको बीपी है या बीपी हाई, हाई हाई रहता हाँ, है हाँ वो नहीं उनके उनका नहीं लेते हैं वेल well, कंट्रोल्ड uh, है तो प्रेशर शुगर में भी लेते हैं जी, जी, तो आज से आपको ये ब्लड डोनेशन के लिए के बुलाया गया है तो आप कैसा फील करते हैं और जिंदा के लिए क्या कहेंगे अच्छा है ऐसी ऑर्गेनाइजेशन आगे आके इतना अच्छा काम कर रहे हैं उनके भले ही सौ यूनिट होंगे लेकिन हम अगर देखें तो हम तीन थ्री हंड्रेड पेशेंट्स को हेल्प कर सकते हैं इसके लिए थैंक्स अ